देखिए, बदलते मौसम में सर्दी खांसी की समस्या आम बात है। पर आपको पता है कि आपकी खांसी का इलाज आपके ही किचन में पड़ा है। डू यू नो? चलिए बताते हैं। कफ सिरप से खांसी में आराम मिल जाता है, ये ठीक है। लेकिन बिना कफ सिरप के भी खांसी को ठीक किया जा सकता है। खांसी में लौंग बहुत फायदेमंद रहता है। जी हाँ, आपकी किचन में पड़ा लौंग। ऐसे में सर्दी खांसी में पिएं लौंग की चाय। लौंग में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो सूखी खांसी को कंट्रोल करते हैं। बलगम वाली खांसी में भी लौंग फायदेमंद है। तो कहाँ ढूंढ रहे हैं अपनी खांसी का इलाज? जाइए किचन में।